हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक। फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में भी मोबाइल का स्पीकर अगर काम नहीं कर रहा है ढंग से, स्पीकर से वॉल्यूम बहुत ही स्लो आ रहा है, बहुत ही कम आ रहा है और आपको पता नहीं कि आपके मोबाइल में ये प्रॉब्लम हुई कैसे है। आपके मोबाइल का वॉल्यूम बहुत ही कम सुनाई देता है या फिर बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता। तो फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम है तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि उस प्रॉब्लम को आप किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए फुल वॉच करें और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग पर क्लिक करेंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आप यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद तो फ्रेंड्स सबसे पहले साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ आने के बाद यहाँ पे आपको वॉल्यूम दिखाई देगा। तो यहाँ पे मीडिया, रिंगटोन और अलार्म, तो यहाँ पे आपको मीडिया और रिंगटोन को फुल कर देना है। फुल करने के बाद भी फ्रेंड्स अगर आपके मोबाइल में वॉल्यूम नहीं आ रहा है तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको बैक आ जाना है। सबसे पहले अपने मोबाइल की स्क्रीन पर नोटिफिकेशन बार को चेक करेंगे। अगर फ्रेंड्स आपके मोबाइल में कुछ इस तरह से इंटरफेस आ रहा है तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपका मोबाइल वाइब्रेशन मोड पे है। अगर किसी का कॉल आएगा फ्रेंड्स तो आपको पता भी नहीं चलेगा। इसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब फ्रेंड्स आपका मोबाइल साइलेंट मोड पे है। इससे पता चलता है फ्रेंड्स कि अगर किसी का कॉल आएगा तो आपको तनिक भी पता नहीं चलेगा। तो फ्रेंड्स आपको रिंगटोन करना है, इसके लिए आपको क्लिक कर देना है फिर से। अभी फ्रेंड्स ये रिंगटोन मोड पे है। अब इससे फ्रेंड्स आपके मोबाइल में रिंगटोन बजने लगेगा। इतना करने के बाद भी फ्रेंड्स आपके मोबाइल में वॉल्यूम नहीं आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद फ्रेंड्स आपको फिर से सेटिंग मोड पे जाना है। तो फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिले तो फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिले तो मेरे इस वीडियो को लाइक और कमेंट करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि फ्रेंड्स मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग पे चले आना है। एडिशनल सेटिंग पे आने के बाद फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको फ़ोन रीसेट नहीं करना है। आपके मोबाइल का जो सेटिंग ख़राब हो गया उसकी वजह से फ्रेंड्स आपके मोबाइल का वॉल्यूम बहुत ही कम हो गया है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको इरेज ऑल डाटा पे क्लिक कर देना है। आपको अपने मोबाइल का सेटिंग जो गड़बड़ हुआ है उससे आपको रीसेट करना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल का स्क्रीन ओपन करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रेड कलर में रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको बैक आ जाना है। तो फ्रेंड्स आपके मोबाइल में इतना सेटिंग करने के बाद भी अगर वॉल्यूम नहीं आ रहा है स्पीकर से तो फ्रेंड्स आपको बैक आ जाना है। अब फ्रेंड्स मैं सबसे मेन सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, इसलिए फ्रेंड्स आपको बैक आ जाना है। तो फ्रेंड्स बैक आने के बाद आपको फिर से अपने मोबाइल की सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में इनेबल नाउ, यहाँ पे अगर इनेबल नाउ ऑन होगा तो फ्रेंड्स इससे आपके मोबाइल में ना तो वॉल्यूम काम करेगा ना ही किसी भी तरह का आपके मोबाइल में आवाज़ सुनाई देगा। फ्रेंड्स आपके मोबाइल में सबसे ऊपर यहाँ पे चांद का साइन अगर दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए कि आपके मोबाइल में किसी ने छेड़छाड़ किया है, जिसकी वजह से फ्रेंड्स यहाँ पे आपका मोबाइल का जो वॉल्यूम है वो पूरी तरह से बंद हो गया है, यानी कि आपके मोबाइल का स्पीकर पूरी तरह से बंद हो गया है। तो फ्रेंड्स आपके मोबाइल में कुछ इस तरह से अगर देखने को मिल रहा है तो इनेबल नाउ को यहाँ से आपको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद फ्रेंड्स आपके मोबाइल में जो भी प्रॉब्लम था वॉल्यूम का वो हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिला है तो मेरे इस वीडियो को लाइक और कमेंट करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।